Bismillahir Rahman Rahim and Assalamu Alaikum and welcome again to the second day of 4th Islamabad Literature Festival. Our first session is Chehre, in which Hamid Shahid will be in conversation with Masood Mufti. Hamid Shahid is an Urdu fiction writer and literacy critic. His first writings were published while he was still at school, and his first book, Pekar-e-Jamal, was published when he was a university student. Shahid's first collection of short stories was Band Aankhon Se Pare, followed by Janam Jahannam, Margzar, Aadmi, and his novel Mitti Aadam Khati Hai. In addition, he has authored books on literary criticisms, that is Adabi Tanaziyat, Urdu Afsana, Surat Omana, Kahani aur Yosa Se Mamla, Saadat Hasan Manto, Jadui Hakikat Nigari aur Aaj Ka Afsana. His latest work titled Rashid Miraji, Miraji Faiz Nayab Hai Hum, was one of the book nominated for 5th UBL Literary Excellence Award. Over to Shahid Hamid Sahab. Thank you. یہ خوشگوار فریضہ سر انجام دینا ہے کہ ایک ایسی جنریشن کے ایک بہت بڑے شخص کے ساتھ آپ کی ملاقات کراؤں جو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ہاں آہستہ آہستہ مفقود ہوتی جا رہی ہے. یہ وہ جنریشن تھی جو اپنی قوم کے ساتھ، اپنے لوگوں کے ساتھ، اپنے تہذیب کے ساتھ، اپنے مذہب کے ساتھ اب ایک رشتوں میں جڑی ہوئی تھی. مسعود مفتی، انہوں نے اپنی زندگی کا جو عملی آغاز ہے وہ سول سرونٹ کے طور پہ کیا، پھر لکھنا شروع کیا تو فکشن کی طرف آ گئے اور خوب لکھا. 71 میں جب ہم تقسیم ہو رہے تھے تو یہ وہاں موجود تھے اور اس کا چشم دید نظارہ کر رہے تھے. پھر یہ وہاں جا کے جنگی قیدی بن گئے، اور جو دکھ وہاں انہوں نے اٹھائے انہیں اپنے چہرے میں تلاش کرتے رہے. یہ اپنا چہرہ، میری مراد اپنی قوم کا چہرہ بھی ہے، اپنے لوگوں کا چہرہ بھی ہے، اپنے ملک کا چہرہ بھی ہے. سو چہرہ ان کا ایک بنیادی حوالہ بن جاتا ہے. ہم پہلا سوال میں وہاں سے شروع کرنا چاہوں گا مسعود مفتی صاحب، کہ لاہور میں آپ تھے، ڈپٹی کمشنر تھے، ایک وقت آیا آپ کو کہا گیا کہ آپ جائیے مشرقی پاکستان اور وہاں آپ نے تعلیم کا محکمہ سدھارنا تھا، لیکن آپ کے دل میں دہشت بیٹھی ہوئی تھی، تو یہ معاملہ کیا تھا؟ دہشت سے مراد میں نہیں سمجھا جی، اس لیے کہ جب آپ جہاز میں بیٹھے تو پچھلی سیٹ پہ جا کے بیٹھ گئے تھے اور لوگوں میں گھلنے ملنے کے بجائے بہت سارے وسوسے آپ کے دل کو گھیرے ہوئے تھے. جی جی، وہ قصہ یہ ہے کہ آپ کو اس زمانے کے حالات کا اندازہ نہیں ہے. جو لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں ان میں سے بھی میرا خیال ہے میں ایک دو چہرے ہی ایسے دیکھ سکتا ہوں جنہوں نے وہ زمانہ دیکھا ہوگا، کہ جس وقت مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے آثار زیادہ ابھرنے لگے تو اس وقت ملک کی کیا حالت تھی، اور سول وار جو تھی وہ شروع ہو چکی تھی، اور اس سول وار میں حالات اتنی تیزی سے چل رہے تھے کہ لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، کون کیا کر رہا ہے، کیا ارادے ہیں، باہر والے کیا کر رہے ہیں، اندر والے کیا کر رہے ہیں، ہماری حکومت کیا کر رہی ہے، ہماری سیاسی پارٹیاں کیا کر رہی ہیں، اور جو دوسرے ہمارے ہمسایوں کی حکومتیں اور ان کی سیاسی پارٹیاں کیا کر رہی ہیں. ایک عجیب قسم کی الجھن اور گنجلک تھا اور جو چاروں طرف چھایا ہوا تھا، اور ایسے وقت میں جب مجھے آرڈر ملے کہ آپ لوگ فوری طور پہ وہاں جائیں، تو صورتحال یہ تھی کہ اکثر لوگ اس انداز میں ہمیں ملنے آتے تھے کہ آپ نے واپس تو آنا نہیں، آپ تو
یعنی اس وقت جو ملنے کا انداز تھا اسی میں تعزیت نمایاں تھی. اور اس لیے اتنے وہ ہنگامے میں جب ہم چلے تو وہ چلنا جو تھا, اب میں مثلا آپ کو بتاؤں نا, جب پہنچا وہاں ایئرپورٹ کے اوپر تو سول ڈیفینس جو ہوتا ہے اس کا بھی میرے پاس چارج تھا, تو مجھے نہیں پتا تھا کہ وہاں اتنے لوگوں کو لائن اپ سول ڈیفینس کی طرف سے کر دیا گیا خدا حافظ کہنے کے لیے. تو وہ ایک اس کی عجیب قسم کا ہڑبونگ اور ہجوم تھا, تو جس میں سے آدمی جب جہاز میں پہنچتا ہے تو کم از کم یہ سکون چاہتا ہے کہ پچھلے کتنے دنوں کے جس ہیجان سے میں گزر رہا تھا اس میں مجھے کوئی سکون. اگلا ہیجان تو جا کے وہاں دیکھا جائے گا, لیکن جو پچھلا ہیجان تھا اس سے بھی نجات حاصل کرنے کی ضرورت تھی. اس کو خوف آپ نہیں کہہ سکتے, اس کو آپ ٹرنکولیٹی کہہ سکتے ہیں, یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنے آپ کو یکجا کرنے کی ایک کوشش تھی, اپنے اعصاب کو یکجا کرنے کی کوشش تھی. 23 مارچ کو آپ پہنچے تھے مشرقی پاکستان. نہیں جی, ہاں 25 مارچ کو تو وہاں ایکشن ہوا تھا, ہم لوگ اپریل میں پہنچے تھے. اپریل میں پہنچے تھے جی. ایکشن کے بعد یہاں سے تقریباً 30 کے قریب سرکاری افسران کو وہاں ٹرانسفر کیا گیا تھا مختلف محکموں کے. جی جی, تو میں بھی انہیں میں سے ایک تھا, اور ہمیں ہنگامی آرڈر ملے تھے کہ فوراً پہنچو وہاں. اور وہاں تعیناتی آپ کو جا کے ملے گی, اور ہم وہاں پہنچ گئے تھے. اچھا, یہ جو کچھ ہم باتیں کر رہے ہیں بنیادی طور پہ, یہ ایک تاریخ ہے جو افسانوں کی صورت میں, جو ڈائریوں کی صورت میں, جو رپورٹاج کی صورت میں مسعود مفتی صاحب نے اپنی کتابوں میں محفوظ کر دی, اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ بڑی درد دل سے لکھی گئی ہے, اور ایسے ایسے چہرے کے اوپر سے نقاب اٹھایا گیا ہے جو بظاہر ہمیں فوری طور پہ ان کے ساتھ ہمیں نظر نہیں آتا, یا جو کچھ اخباروں میں آ رہا ہے یا جو کچھ ہمیں بتایا جاتا رہا ہے ویسا نہیں. تو جب آپ وہاں گئے تھے تو کیا آپ کو اندازہ تھا کہ جو کچھ آپ کو بتایا جا رہا تھا ادھر وہاں ویسا ہی تھا؟ آپ نے بڑا صحیح لیکن مشکل سوال پوچھا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کچھ ہمیں یہاں بتایا جا رہا تھا وہ بالکل جھوٹ اور غلط تھا, اس لیے جب ہم وہاں پہنچے تو ہر چیز ہمارے لیے ایک سرپرائز تھی جی. اور میں یہ نہیں کہوں گا کہ کہیں پلیزنٹ بھی تھی, ہر طرف سے وہ یعنی کالے بادلوں والی سرپرائز تھی, لیکن سلور لائننگ ایک تھی. ان کالے بادلوں کی جو سلور لائننگ تھی وہ یہی تھی کہ جب ہم وہاں پہنچے تو ہمیں احساس ہونے لگا کہ وہاں تو ہمیں یہ تاثر دیا جا رہا ہے مغربی پاکستان میں کہ مشرقی پاکستان کے لوگ آپ کے خلاف ہیں اور آپ سے علیحدگی چاہتے ہیں, لیکن جب ہم وہاں پہنچے تو ہمیں اندازہ ہوا کہ مشرقی پاکستان کے لوگ علیحدگی نہیں چاہتے, بلکہ وہ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم کس, ہماری سے مراد مغربی پاکستان کی طرف, کہ ہم کسی طریقے سے ملک کو ٹوٹنے سے بچا لیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ شیخ مجیب الرحمان کو جو ووٹ ملے تھے اس سے تاثر یہ, ان کو 162 سیٹوں میں سے 160 سیٹیں انہوں نے جیت لی تھیں عوامی لیگ نے, اور یہاں امپریشن یہ دیا جا رہا تھا کہ سارے لوگ شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ ہیں, لیکن حقیقت یہ تھی کہ مجیب الرحمان کو جن لوگوں نے ووٹ دیا ان کی تعداد بہت کم تھی. میں مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں, زیادہ تر ہندوؤں نے انڈیا کے کہنے پہ ان کو ووٹ دیا تھا, اور مسلمانوں نے جو ووٹ ڈالے تھے وہ رجسٹرڈ ووٹس مسلمانوں کے تھے, اس کا صرف 27% ہی تھے. یعنی مشرقی پاکستان کی صرف 27% مسلم آبادی جو تھی وہ چاہتی کہ یہ علیحدہ ہو, لیکن یہاں یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ 100% ہی آبادی ہم سے علیحدگی چاہتی ہے. اور پھر وہ جو 8-10 مہینے جو مجھے وہاں کام کرنے کا موقع ملا, کیونکہ جنگ تو دسمبر میں آئی, اور اس عرصے میں جو ہمارا انٹریکشن آتا تھا بنگالیوں کے ساتھ, بہت پکے محب وطن پاکستانی تھے وہ, پاکستان سے وہ علیحدہ بالکل نہیں ہونا چاہتے تھے, بلکہ پاکستان, چونکہ ہم لوگ تاریخ نہیں پڑھتے, ہمیں وہ تاریخ ہماری جو ہے کالجوں میں اس طریقے سے پڑھائی نہیں جاتی جس طریقے پڑھائی جانی چاہیے. حقیقت یہ ہے کہ پاکستان بنانے کی موومنٹ
असूली तौर पे वहाँ शुरू हुई थी, और उसके बाद जो पाकिस्तान रेजोल्यूशन था वो भी फजल हक ने पेश किया, और उसके बाद पाकिस्तान के लिए सारी मूवमेंट में वो हमेशा हरावल दस्ते का काम देते रहे, और वो बिल्कुल नहीं चाहते, बल्कि मैं तो आपसे ये कहूँ कि दिसंबर के महीने में जब जंग हमारे सर पे मंडला रही थी, और यहाँ ये ख्याल था कि शेख मुजीबुर रहमान 7 दिसंबर को अलहदगी का ऐलान करने लगे हैं, तो उससे पहले शेख मुजीबुर रहमान ने वहाँ के जीओसी खादम हुसैन राजा को ये पैगाम भेजा था कि मुझे अरेस्ट कर लो, इसलिए कि मुझे ऊपर बहुत प्रेशर डाल रहे हैं कि मैं अलहदगी का ऐलान करूं और मैं नहीं करना चाहता। यानी शेख मुजीब जो था वो भी आखिर वक्त तक नहीं चाहता था, वो उसके ऊपर प्रेशर जो था हिंदुस्तान की तरफ से, उसके चंद लोगों की तरफ से डाला जा रहा था। तो ये इस किस्म की कोताहियाँ थी। अगर उस वक्त शेख मुजीबुर रहमान को अरेस्ट कर लिया जाता जिस तरह उसने खुद दरख्वास्त की थी, तो पाकिस्तान बच सकता था। बाद में आपने किया, और जब वो आपके पास इतना अरसा ज़ेर हरासत रहा, आपने उससे कोई नेगोशिएट करने की कोशिश नहीं की, और नहीं। यही चीज़ हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट ने लिखी है। ये आपने एक 98 सफ़े पे बिल्कुल अलग से अपनी किताब चेहरे मोरे में एक बॉक्स में एक इबारत लिखी है, मैं उसे पढ़ देता हूँ। दोस्त ममालिक के इंतबाह के बावजूद जिस बेहसी और लापरवाही से हिंदुस्तानी खतरे को दानिस्ता नज़रअंदाज किया गया था, उस पर हम हैरत में डूबे रह जाते हैं। शायद वो फौजी हुकूमत की असल नीयत का गमाज था कि अगर मशरकी पाकिस्तान मुस्तकिल तौर पर आताद गुजार नहीं बनता तो बेहतर यही है कि हम खुद ही इस सूबे से निजात हासिल कर लें, ताकि फिर मगरबी पाकिस्तान के तन आसान सियासतदानों पर बिला खौफ व खतर हमारी हुकूमत जारी रह सके। तो ये तो बड़ी शदीद एक नुक्ता नज़र है, और मेरा ख्याल है कि ये जाके बाद में हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट का हिस्सा भी बना। जी नहीं जी, ये नुक्ता नज़र जो था ये जब वहाँ थे अप्रैल से लेके दिसंबर तक, तो ये नुक्ता नज़र आहिस्ता आहिस्ता उभर के हमारे जहन में उभर रहा था। और उसके बाद ये जो आपने तर्जमा पढ़ा है मेरी किताब में, ये दरअसल हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट का ट्रांसलेशन है, और ये हमूदुर्रहमान कमीशन ने अपनी पूरी जो इंक्वायरी थी जिसमें 200 से ज़्यादा उन्होंने गवाह लिए थे, मौके को देखा था, और हर तरीके से हर मुमकिन तरीके से उसने जांच की थी, ये उनका कंक्लूजन है, पक्का कंक्लूजन है कि उस वक्त की हुकूमत का ये नुक्ता नज़र ये था, यानी वो फौजी हुकूमत की बात कर रहे हैं, कि अगर मशरकी पाकिस्तान हमारे अंगूठे तले नहीं रहता तो बेहतर है इससे जान छुड़ा ली जाए। दरअसल ये फौजी हुकूमत को अकेला कहना गलत है, हकीकत यह है कि हमारे यहाँ एक महवर डिवेलप हो गया था जिसमें मिलिट्री डिक्टेटर और वडेरे ये दोनों महसूस करते थे कि मशरकी पाकिस्तान के लोग जो हैं उनके अंदर सियासी बसीरत भी ज़्यादा है, सियासी शऊर भी ज़्यादा है, वो अपनी आवाज़ भी उठाते हैं और मुस्तकिल उठाते रहते हैं, और जिसकी वजह से उन्हें ये एहसास है कि ये हमारे खिलाफ ये आवाज़ उठती रहेगी, तो उन्होंने इसका फ़ैसला किया। मैं आपको एक छोटा सा चंद जुमले बताता हूँ ज़रूर, जो इस नुक्ते नज़र ये फिर हमूदुर्रहमान कमीशन की रिपोर्ट का हिस्सा हैं जी। मशरकी पाकिस्तान, ये हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट का कंक्लूजन है, मशरकी पाकिस्तानी ये शिकायत करने लगे कि मगरबी पाकिस्तानी बिलअमूम और उनकी फ़ौज बिलखसूस उनका इस्तेहसाल कर रही है। ये तासुर भी ज़ोर पकड़ने लगा कि जर्नैलों ने 1958 में सिर्फ इसी वजह से फ़ौजी इनकलाब बपा किया था कि जमहूरी तर्ज हकूमत में किसी दिन उन पर बंगाली भी हकूमत कर सकते हैं, और वो इसके लिए तैयार नहीं थे। चुनांचे फ़ौजी हकूमत धीरे धीरे नौ आबादियाती राज की अलामत बनती गई, जो मशरकी पाकिस्तान को मुल्की अमूर से बेदखल करके
صرف مغربی کا پاکستان کی کالونی بنانا چاہتے تھے. یہ تاثر پیدا ہوا اس زمانے میں جب ایک کے بعد دوسرا ملٹری ڈکٹیٹر آیا اور انہوں نے ان کو ضرورت پڑی کہ وڈیروں کو اپنے ساتھ ملا کے اپنی لیجیٹیمیسی قائم کریں. تو یہ جو ایک محور ڈیولپ ہو گیا صدر ایوب کے وقت وڈیروں کے ساتھ, تو اس محور کی وجہ کی یہ سوچ تھی جس کا حمود الرحمان کمیشن نے مینشن کیا ہے کہ مشرقی پاکستان سے اگر وہاں ہمارے انگوٹھے تلے نہیں رہتے تو ان سے جان چھڑا لینی چاہیے. تو مقصد اس کا یہ ہے کہ وہ ہم سے علیحدہ نہیں ہوئے بلکہ ہمارا یہ جو محور تھا اس نے ان کو زبردستی علیحدگی کی طرف بھیجا تھا, اور یہ میں اپنی ساری کتابوں میں لکھتا رہا ہوں. اور لیکن جسٹ ایک منٹ جی, اور میں تو کتابوں میں لکھ رہا تھا اس وقت ان مشاہدات کی بنیاد پہ جو میں نے وہاں کیے. لیکن مزیدار بات یہ ہے کہ حمود الرحمان کمیشن جو ہے وہ بھی اسی نتیجے پہ پہنچا جس پہ ہم وہاں پہنچ چکے تھے. لیکن جب حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ 1974 میں گورنمنٹ کو پیش کی گئی تو اس کے بعد 26 برس تک یہ رپورٹ دفنا دی گئی اور اس کو ظاہر نہیں کیا گیا. اور اس کے بعد 2000 میں جب پہلی دفعہ ہندوستان میں کچھ لیک ہو کے اخبارات میں آنا لگی تو تب اس کو نکالا گیا اور مجھے ملی اور میں اس کا ٹرانسلیشن دی. جی بالکل, آپ نے دوست کہا کہ یہ 26 سال پہلے یا ہمارے ہاں کچھ احتساب کا سلسلہ ہوتا جو یہ نمائشی نہ ہوتا تو بہت سارے مسائل پہ قابو پایا جا سکتا تھا. اچھا, لیکن ایک سوال میرا ذہن میں یہ بار بار آ رہا ہے کہ آپ نے ایک مختلف جگہ پہ یہ بھی لکھا ہے کہ وہاں جو بنگالی تھے اردو سپیکنگ, یا وہ لوگ تھے جو یہاں سے ادھر گئے ہوئے تھے یا جو بہاری تھے, ان کا قتل عام بھی ہو رہا تھا اور مسلسل ہو رہا تھا. تو اگر وہ آزادی نہیں چاہتے تھے تو یہ جو وائلنس ہے جس میں بالکل لوگ مارے جا رہے ہیں اور جو بھی ہمدردیاں جن کی پاکستان کے حصے کے ساتھ ہیں, تو وہ آپ اس کو کیسے دونوں کو جی اس کو میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. جی جی, آپ کے ہاں بازار میں ہڑتال کی کال ہوتی ہے, لوگ دکانیں بند کرنا نہیں چاہتے. چند گنڈے جو ہیں وہ کہتے ہیں جی اگر آپ نے دکانیں کھولی تو ہم آگ لگا دیں گے. اگر گورنمنٹ ان گنڈوں کا تدارک کرے, ان کو نکیل ڈالے تو ہڑتال نہیں ہوگی. لیکن جب گورنمنٹ ان کو روکتی نہیں ہے اور ان گنڈوں کو ہیلپ کرنا شروع کر دیتی ہے تو پھر ہر دکان بند ہو جاتی ہے. اس وقت بھی یہی ہوا جو آپ نے کہا. پہلی بات تو یہ کہ سول وار تھی, اس سول وار میں کچھ لوگ جو تھے وہ علیحدگی چاہتے تھے, اس میں خاص طور پہ جو ہندو ایلیمنٹ تھا, اور کچھ لوگ جو تھے وہ مسلمان ایلیمنٹ جو ان کے زیر اثر تھے, یا اپنی اپنی مسلطیں ہوتی ہیں, یا یہ ہے بعض لوگ بلیو ہی نہیں کرتے تھے پارٹیشن میں. اب جب ان کو کھلی چھٹی مل گئی اور اس کے ساتھ ہندوستان کی طرف سے نہ صرف مکتی بہنی بلکہ سفید کپڑوں میں ان کے فوجی بھی وہاں آ گئے, تو یہ قتل عام وغیرہ کی لمبی داستانیں ہیں, اس میں وہ لوگ شامل ہوتے تھے. بات یہ ہے کہ ہماری حکومت نے اس زمانے میں, جس زمانے کا آپ ذکر کر رہے ہیں, 25 مارچ سے پہلے جو قتل عام بہاریوں کا ہوا اور دوسروں کا ہوا, مثلا میں وہ علاقہ دیکھنے گیا, میمن سنگھ کا علاقہ. میمن سنگھ کی صورتحال یہ ہے کہ وہاں جو دکانوں میں بورڈ لگے ہوتے تھے ان کے اوپر کسی پہ لکھا ہوتا تھا میمن سنگھ اور کسی کے اوپر مومن شاہی لکھا ہوتا تھا. جو ہندو تھے وہ میمن سنگھ لکھتے تھے, جو مسلمان تھے وہ مومن شاہی لکھتے تھے. لیکن وہ زمانہ جو تھا جب یہ قتل عام ہوا تو وہ سارے انڈین اور ہندو اور ان کے مکتی بھائی والے وہ وہاں گھوم رہے تھے, وہاں ان کی کرنسی چلتی تھی, اور وہ ریلوے کالونی جو تھی جس میں زیادہ تر بہاری تھے وہاں انہوں نے بالکل قتل عام ایسا کیا کہ جس میں حکومت کی نااہلی کی وجہ سے کوئی روکنے والا نہیں تھا. تو اس لیے جب آپ گنڈے کو ہاتھ نہیں ڈالیں گے تو سب لوگ ہڑتال کریں گے, جلاؤ گہراؤ کریں گے, دکانوں کو جلائیں گے, اور یہ اس وجہ سے ہو رہا تھا. ہماری فوج نے گنڈوں پہ ہاتھ ڈالا تھا جیسے کہا گیا, یا اس بدمنی کو, یا جو آزادی والی جو صورتحال تھی
उसको कंट्रोल करने के लिए एक ऑपरेशन भी किया, उसके बाद सूरत हाल थोड़ी सी बदली भी जी। पलटन मैदान का रेफरेंस आता है जी। नहीं, आप आज की मिसाल लीजिए, हमारे यहाँ पिछले 10-15 सालों से कितने धमाके और क्या कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन जिस दिन फौज ने फैसला किया कि हम नेशनल इलेक्शन प्लान करेंगे, उसके बाद हालात बेहतर होते जा रहे हैं। उस जमाने में जैसे मैंने अर्ज किया कि हमारे यहाँ जो महवर बन गया था वडेरा और मिलिट्री डिक्टेटर का, ये चाहता था कि मशरकी पाकिस्तान अलहदा हो जाए, इसलिए उन्होंने दानिश्ता हाथ नहीं डाला। मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ, जस्टिस हमारे चीफ जस्टिस मुनीर, वो सदर अयूब के वक्त, ये बात ज़रा सुनने वाली है जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ, प्लीज़। जस्टिस मुनीर अयूब के वक्त तो उनको लॉ मिनिस्टर बना दिया गया कुछ अरसे के लिए। वो खुद लिखते हैं, उनकी किताब है फ्रॉम जिना टू ज़िया, उसमें ये वाकया खुद लिखते हैं कि 1962 में, ये साल बड़ा सिग्निफिकेंट है कि 1962 में सदर अयूब को अभी सिर्फ 4 साल हुए थे, 1962 में ये जो अब मिनिस्टर साहब हैं, ये जस्टिस मुनीर साहब एज लॉ मिनिस्टर, ये सदर अयूब के पास गए और उन्होंने कहा जी कि असेंबली में कोई कुछ होते ही नहीं सिवाय इसके कि बंगाल से आए हुए जो नुमाइंदे हैं वो हमें गालियां देते रहते हैं। लेकिन हैरत की बात है कि हमारी तरफ से कोई उनका जवाब देने की कोशिश नहीं करता, तो आप इन लोगों से कहें कि उनको जवाब दें, या फिर आप हम उनसे कहें कि मियाँ आप अपना बंदोबस्त खुद करें। तो कहते हैं सदर अयूब ने मुझे ये कहा कि बेहतर है कि आप ये बात बंगालियों से खुद ही कर लें। तो वो कहते हैं कि मैंने उनके एक एक्स मिनिस्टर से ये बात छेड़ी कि भाई अगर आप खुश नहीं हैं तो आप अपना बंदोबस्त खुद कर लें। तो वो कहने लगा कि क्या आप अलहदगी सजेस्ट कर रहे हैं? उसने कहा जी हाँ, कुछ इसी किस्म की बात है। तो ज़रा उसका जवाब देखें 1962 में। वो कहने लगा देखिए हमारी मेजॉरिटी है, आप माइनॉरिटी में हैं, हम मेजॉरिटी में, मशरकी पाकिस्तान में पाकिस्तानी आबादी का ज़्यादा हिस्सा है, तो अगर अलहदा होना है तो आप हो, हम नहीं होंगे, हम पाकिस्तान हैं, आप नहीं हैं। ये 1962 में वो कहते हैं मैंने सदर अयूब को आके कहा, तो उसके बाद बात ख़त्म हो गई। लेकिन जितनी पॉलिसीज़ हैं, मैं अपनी किताबों में लिखता रहा हूँ, जितनी पॉलिसीज़ हैं वो सारी इस किस्म की थीं कि वो उनसे फासला बढ़ता जाए। मिसाल के तौर पे हम जब अपनी ट्रेनिंग वगैरह इंग्लैंड से करने के बाद आए, उससे पहले गवर्नमेंट की पॉलिसी थी कि मशरकी पाकिस्तान वाले ऑफिसर मगरबी पाकिस्तान में अपॉइंट होते थे 3 साल के लिए, और मगरबी वाले मशरकी में होते थे। सदर अयूब ने 1960 में आके पहला फैसला ये किया कि ये उधर उधर नहीं होंगे, अलहदा अलहदा होंगे, उसके बाद हमारा जाना उधर मफकूद होकर। तो उनकी सोच शुरू में ये थी, और उस सोच की वजह ये थी कि वो उनको लेजिटिमेसी चाहिए थी, लेजिटिमेसी के लिए उनको वडेरे चाहिए थे, वडेरे जो थे वो सिर्फ अपनी मर्ज़ी चलाना चाहते थे। अपनी मर्जी के लिए सबसे बड़ी रुकावट जो थी वो मशरकी बंगाल के, मशरकी पाकिस्तान के वो लोग थे जो आवाज़ बुलंद करते थे, जो चैलेंज करते थे। उस ज़माने की अगर आप जो रिपोर्टें हैं, तकारीर हैं हमारी नेशनल असेंबली की, जब सीटों सेंटों में जा रहे थे 1956 में, तो किस किस्म की तकरीरें बंगाल के नुमाइंदे जो थे हमारी नेशनल असेंबली में किया करते थे, और कितनी दलेरी से और कितनी ओपनली वो हमारी पॉलिसियों को नुक्ताचीनी करते थे। यही चीज़ जो थी इस महवर को पसंद नहीं थी, और इनका ख्याल ये था कि इनसे ऐसा ऐसा जान छुड़ाई जाए, जो मैंने अभी आपको पढ़ के बताया है कि उससे ये डेवलप हो गया उनको कि इन्होंने 58 में किया ही इसीलिए था कि कहीं बंगालियों की हुकूमत ना आ जाए, यानी उनको अमूरे ममलिकत में शामिल ना किया जाए। ये यहाँ की सोच थी और ये उन पे आश्कार हो चुकी थी। अच्छा, मैं ये चाहता हूँ कि आप सफ़ा 188 जो है अपनी किताब का, उसे ज़रा खोलिए ना, और वहाँ एक पैराग्राफ है 128 से ऊपर, 127 वाला का आखिरी हिस्सा। अब ये देखिए यहाँ माता है तफसरों का और रवैये का ऐसे कर मौजूद है यहाँ पे, तो ये हिस्से जो है इसे ज़रा आप पढ़ के फिर इस पर कमेंट कीजिए बस। यानी
आप किस पे, ये तो दो तीन चीजें हैं, 128 सफे पे आप इसे इस 128 ऊपर ऊपर जो है ये ऐसा है, क्योंकि बुनियादी तौर पे हम उस कजिए तक पहुंचना चाहते हैं कि जो हालात वो इतने वस्ट हो गए थे तो हमारी अदारों का वहाँ पे रवैया कैसा था, और क्या अगर वो हम हमारे साथ रहना चाहते थे तो क्या हम भी उन्हें अपने साथ रखना चाहते थे जी, नहीं, और नहीं तो ये जो चीज़ है ये बुनियादी तौर पे हमारे फिक्शन का बहुत ज़्यादा ऐसा बना है। वहाँ जो जुल्म हुआ, जो औरतों को रैप किया गया, जो वहाँ पे हमारी तरफ से, हमारे अदारों की तरफ से जो कुछ हुआ, वो अब देखिए बहुत सारे जगहों पे, सब एक आसिफ मौजूद हैं, इन्होंने किताब भी एक मुरतब की और उसमें बहुत सारे अफसाने भी आए और ये चीज़ें वहाँ पे मौजूद हैं। हमारे लोग भी गए वहाँ और उन्होंने अपोलोजाइज किया कि जनाब हमारे हमसे ये जो जुल्म हुआ, और तो ये पहले तो ऐसा उसकी तरफ इशारा करता है मुद्रमान कमीशन रिपोर्ट। मैं इसकी आपको जरा बैकग्राउंड थोड़ी सी अर्ज करता हूँ। किस्सा ये है कि हमूदुररहमान कमीशन को टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो दिए गए थे वो ये थे, नंबर एक कि मशरकी पाकिस्तान में हथियार क्यों डाले गए, नंबर दो मगरबी पाकिस्तान में जंग ऐसे क्यों लड़ी गई कि इनको अल्टीमेटली इन्होंने भी विड्रॉ कर लिया, और नंबर तीन वो कौन से अवामल थे जिनकी वजह से ये हालात पैदा हुए। उसके बाद हमूदुररहमान कमीशन में जब उन्होंने पूरी छानबीन कर ली और उसके बाद वहाँ से आने वाले जंगी कैदियों को भी एग्ज़ामिन कर लिया, तो उसके बाद उनका कंक्लूजन ये था कि हम खाली सरेंडर की बात नहीं करेंगे बल्कि उन अवामल को देखेंगे जिनकी वजह से ये हुआ, और उसमें उन्होंने हर चीज़, वो कहते हैं कि हम माशी भी देखेंगे, सोशल भी देखेंगे, डिसिप्लिनरी भी देखेंगे, और उसमें ये उन्होंने बहुत सी चीज़ें लिखी हैं कि फ़ौज में क्या खराबियां थी, हमारी सिविल में क्या खराबियां थी, हमारी जो मंसूबा बंदी थी उसमें क्या खराबी थी, हमारी जंग की स्ट्रेटजी में क्या खराबियां थी, तो उन्होंने हर चीज़ पर रोशनी डाली है। उस ज़मन में वो ये लिखते हैं। अच्छा, जो जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हमूदुररहमान कमीशन रिपोर्ट आ गई तो 26 बरस के लिए उसे दफन कर दिया गया और उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ, तो आपके इस सवाल के जवाब से पहले मैं ज़रा उनकी एक रिकमेंडेशन पढ़ दूँ जी प्लीज़। एक रिकमेंडेशन जो उनकी बुनियादी रिकमेंडेशन थी वो है जी कि जनरल जाया खान, जनरल हमीद खान, लेफ्टिनेंट जनरल SM पीरजादा, मेजर जनरल उमर, लेफ्टिनेंट जनरल गुल हसन और मेजर जनरल मिठा पर अवाम के सामने खुला मुकदमा चलाना चाहिए, क्योंकि इन सब ने आपस में साजबाज करके 25 मार्च 1969 को फील्ड मार्शल अयूब खान की हुकूमत गसब करने की मुजरमाना साजिश की। यानी ये वक्त उस वक्त से चल रहा है कि अयूब खान को भी इन्होंने आउट किया ताकि जनरल याया को ना सिर्फ मसनद इक्तदार पर कब्ज़ा दिला सकें बल्कि बवक्त ज़रूरत तशद्दद और ताकत के ज़रिए इन्हें कायम भी रख सकें। ये मुश्तरका मकसद हासिल करने के लिए वो दर हकीकत सियासी पार्टियों पर धौंस, धांधली, लालच और रिश्वत के ज़रिए असरअंदाज होते रहे। इस तरह वो इलेक्शन में दखलअंदाजी करते रहे ताकि एक ख़ास ढब के नतायज हासिल हो सके। बाद हज़ां वो बाद सियासी पार्टियों को लालच और तरगीब देते रहे कि वो ढाका में 3 मार्च 1971 वाले कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत से इनकार करें। यानी वो इनकार भी इन्होंने करवाया जी जी। इलावा से इन्होंने बाहमी गठजोड़ से मशरकी पाकिस्तान में दानिश्ता ऐसे हालात पैदा कर दिए, ये गौरतलब है जी, उन्होंने बाहमी गठजोड़ से मशरकी पाकिस्तान में दानिश्ता ऐसे हालात पैदा कर दिए जिनकी वजह से अव्वल तो अवामी लीग की नाफरमानी की तहरीक और बाद अज़ां मुसल्लह बगावत पैदा हुई, और दूसरे हमारी फ़ौज के हथियार डालने से मुल्क दोलख्त हो गया। सही। यानी उनका कहना यह है कि उन्होंने जनरल याया और उनके 4-5 लोग जो थे उन्होंने ना सिर्फ वहाँ बगावत करवाई बल्कि सरेंडर भी उन्होंने करवाया। सही। अब इस कॉन्टेक्स्ट में, इस बैकग्राउंड में जो आपका सवाल है कि महमूदुररहमान कमीशन लोग लिखते हैं
हमें बताया गया है कि हमारे लश्करी प्राइवेट मकानात, दुकानें और बैंक लूटते रहे और इसी तरह कई बस्तियों को भी बड़ी बेदर्दी से मुकम्मल तौर पर जला दिया गया। इन जरायम की बिलावास्ता तस्दीक ईस्टर्न कमांड के मुतअद्दद अहकामात से भी होती है, जिनमें ऐसी शिकायत दूर करने के लिए फ़ौज को बार बार तंबीह की जाती रही कि वो अपने गलत तर्ज अमल की वजह से सारी आबादी को बरगश्तर ना करें। इन अहकामात के तवातर के बावजूद हालात सुधर ना सके, जिसकी बड़ी वजह गालबन ये थी कि इन जरायम के मुर्तकिब जितने लोग भी पकड़े गए उनके खिलाफ दानिश्ता कोई मुअस्सर कार्रवाई नहीं की गई। हमारी इत्तलात यह है कि जहाँ सीनियर फौजी अफसरान खुद मोहतात और थे और सख्ती से डिसिप्लिन बरकरार रखते थे, वहाँ ऐसे वाकयात ना हो सके, मगर जहाँ अफसरों का रवैया अपने मातहतों की तरह काबिल एतराज़ और कानून शिकन था, वहाँ की रिपोर्ट मुख्तलिफ थी। अहम बात यह है कि ये चीज़ें जो लिखी गई 1974 में और हुकूमत से कहा गया कि इनके ऊपर एक्शन लिया जाए, एक्शन लेने के बजाय उन्होंने इस रिपोर्ट को 26 बरस के लिए दफन कर दिया। ये थे मेरा ख्याल है कि हम उन हालात को या इसके पीछे जो कुछ अवामिल थे वो तो हम उन तक पहुँचेंगे। अब हम इसमें आपको मैं चाहता हूँ कि जिस तरह आप एक अदीब की हैसियत से दाखिल हुए और वहाँ पहुँचे, बल्कि मैं वहाँ से जब आप होटल की 11वीं मंजिल से खड़े होके बाहर देख रहे थे और त्यारे गोता लगाते थे और वहाँ जो थे बमबारी करते थे और हमारे त्यारे सुकून से पड़े हुए थे, बैठे हुए थे, और इमारतें जिनमें से आप अभी निकल निकल के भाग के इस होटल में पनाह गुज़र गए थे, तो ये जो खौफ होता है या ये जो तकलीफ़ वाली जो एक एक लम्हा देखना होता है, अजियत वाला और कुछ ना कर सकने वाला, इसको आप कैसे लिखते रहे? जी मैं अर्ज़ करता हूँ जी, इसके लिए थोड़ी सी मैं बैकग्राउंड अर्ज करूँ। आज जो जिस किताब के ऊपर आप ये सेशन कर रहे हैं उसका नाम था चेहरे। ये चेहरे 1974 में जब मैं जंगी कैदी रिहा होकर आया था तो उस वक्त मैंने शाया करवाई थी, जो मैंने लिखी वहीं थी। सूरत हाल ये थी कि जो आपने जिन हालात की तरफ इशारा किया, मैं वहाँ रोज़ डायरी लिखा करता था, लेकिन जब हालात बहुत बिगड़ने लगे तो मैंने महसूस किया कि डायरी जो है ये अगर हिंदुस्तानियों के फौजियों के हाथ पड़ गई तो वो फिर इसके ऊपर बेतहाशा क्वेश्चनिंग वगैरह करेंगे। तो फिर मैंने जिस वक्त हम ढाका सकूत ढाका से दो दिन पहले वहाँ न्यूट्रल जोन में पनाह ली हम लोगों ने, तो उस वक्त मैंने डायरी तो एक तरफ रख दी और एक चेहरे के उन्वान से एक मज़मून लिखने लग गया जिसमें छोटे छोटे वाक़यात का तज़करा था, ताकि उनको ये अंदाज़ा ना हो कि मैं डायरी लिख रहा हूँ। लेकिन उसके बाद जब फॉल हो गया तो वो मज़मून जो था वो मैंने एक जर्नलिस्ट को दिया कि आप इसको किसी तरीके से पाकिस्तान पहुँचा दें, क्योंकि हमारा तो कोई पता नहीं कि हमारा क्या हशर होता है। लेकिन उस वक्त तो इस कदर नफसा नफसी थी, उसके हाथ से गुम गया, फॉल हो गया। वो हमें ले गए उधर कंटोनमेंट में, वहाँ जंगी कैदी बना लिए गए। तो सारे बंगले लूटे हुए थे, उन लूटे हुए बंगलों में मैंने ढूंढा, कहीं से कागज़ मिला, कहीं से कुछ मिला, तो मैंने दोबारा 3 दिन में बैठ के तो वो चेहरे जो थी लिखी, जो बाद में हिंदुस्तानी फ़ौज ले गई उठा के, बड़ी मुश्किल से उनसे लिया। लंबी बात है, कहने का मतलब यह है जी कि वो जब चेहरे 1974 में छपी तो उसके बाद हमूदुर रहमान कमीशन जो थी रिपोर्ट, जब उसको दफन कर दिया गया, लेकिन हमने जो वहाँ देखा था उसके बारे में जब हम लोगों से यहाँ बात करते थे वो मानने को तैयार नहीं होते थे, और भी कहते कि आप लोग झूठ बोल रहे हैं, आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, आप तो ब्रेन वॉश कर दिया गया है, इस किस्म की चीज़ें। लेकिन इसलिए मैं साथ साथ दूसरी अपनी किताबें लिखनी शुरू कर दी। कुछ अरसे बाद मैंने महसूस किया कि चेहरे का जो पोर्शन था उसमें मैं अब थोड़ा इजाफा कर सकता हूँ, क्योंकि मैं तो फिर मैंने एक इजाफा किया, और उसके बाद जब हमूदुररहमान कमीशन रिपोर्ट आई तो फिर दूसरा इजाफा करके, तो अब 2011 में उस चेहरे को मैंने चेहरे और मोहरे बना लिया जी। अब चेहरे और मोहरे जो है उसमें चेहरे जो था वो सिर्फ 5 दिन की दास्तान थी जब फाल हुआ था। आपका सवाल जो है
मैं बल्कि वो चाहूँगा कि ये जो दास्तान जहाँ से शुरू हो रही है ना, मैं वही अर्ज कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ आप जो खिड़की वाला जो मंजर है वहीं पे मौजूद है। तो मैं वो अब चेहरे के चंद टुकड़े पढ़ूंगा इस तरीके से कि जो जिन लोगों की किताब नहीं पढ़ी हुई, हर सफ़े से कोई दो दो तीन तीन लाइनें, ताकि आपको सीक्वेंस का थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए। तो आज 15 दिसंबर 1971 है और ढाका की जंग जोरों पर है, मगर ये कैसी जंग है, ना तीरों तफंग, ना शमशीरों सना, ना तोप, ना टैंक। इंटरकॉन्टिनेंटल होटल के सबसे ऊपर वाली मंजिल के कमरा नंबर 1108 की खिड़की से झांकता हूँ तो ढाका शहर की सड़कें बुलंदोबाला इमारतें और सब्ज गोशे सुनसान पड़े हैं। सामने रमना पार्क गोया क्लोर फार्म सूंगे ऑपरेशन टेबल पर बेहिस्सो हरकत पड़ा हुआ है। ये कैसी जंग है जो बैरूनी ममालिक के रेडियो के मुताबिक आज पूरे जोरों पर है, मगर फिर जंग का तबल बजता है। ढाका के हर कोने से हवाई हमले वाले सारन पुकार पुकार कर खबरदार करने लगते हैं। चंद ही मिनट बाद दो हिंदुस्तानी हवाई जहाज़ मशरक से झपट कर आते हैं दो मगरिब से और मेरी खिड़की के सामने गरजते हुए गोता लगाते हैं। उनके पेट के नीचे शोले पलक झपकते हैं, फजा में बिजलियाँ कड़क जाती हैं और हवाई जहाज़ सरशार करगसों की तरह ऊपर को उठते हैं। मेरी बेचैन नज़रें इधर उधर घूमती हैं और यूनिवर्सिटी की एक इमारत पर जम जाते हैं जहाँ काले धुएं और भूरी गर्द का बादल उठने लगता है। चंद शहजाद तैयारा शिकन तक तोपें अपनी मुतवातर गरज से फजा के पक्ष उड़ाती हैं, मगर खुदा ने भी हमसे मुंह मोड़ लिया है। उनके वार खाली जा रहे हैं, दुश्मन के हवाई जहाज़ फजा में इस तरह अटकेलियाँ करते फिर रहे हैं जैसे दरिया पर बगले। ढाका कर्फ्यू की आगोश में पुरसकूत है, मगर ऊपर की फजा में बिजलियाँ कड़क रही हैं और धुएं की मुतअद्दद ज़बानें दुहाई देते देते बुलंद से बुलंदतर होती जाती हैं। यही ढाका की जंग है जो सारा दिन कड़क दमक और चिंगाड़ से जारी रहती है। जिस तरह मुअद्दब बच्चा सख्त गिर उस्ताद से डंडे खाता है, इसी तरह खामोश और वीरान ढाका तंदोतेज बिजलियों को फरमा बरदारी से सह रहा है। अंदाजन हर 15-20 मिनट बाद नया हमला होता है जो अक्सर आध घंटा तक जारी रहता है। मैं कभी तो होटल की खिड़की से ये यकतरफा जंग देखता हूँ और कभी होटल के अंदर उन चेहरों को देखता हूँ जो गैर जानबदार इलाके यानी न्यूट्रल जोन में पनाह गुज़ीन हैं। इस किताब का नाम इसलिए चेहरे था। ये बड़े ही अजीब चेहरे हैं इसलिए कि करीबन करीबन असल रंग में नज़र आ रहे होते हैं जो आम हालात में कभी नहीं होता। आमतौर पर तो हम चेहरा नहीं देखते, फ़कत उन नकूश को देखते हैं जो एक चेहरे का रूप धारे हैं। मसलहत के नकूश, महजब मुस्कराहट के नकूश, रियाकारी के नकूश, मजहबी जुनून के नकूश, मौका शनासी के नकूश, सियासी लीडरी के नकूश, मगर ये चेहरे ऐसे हालात में घिरे हुए हैं कि वक्त ने उनके सारे निकाब नोच कर फेंक दिए हैं और उन्हें अभी ये मोहलत नहीं मिली कि मुस्तकबिल के लिए नए निकाब का इंतखाब कर सकें। इन चेहरों के खतूत में तारीख करवटें ले रही है, फलसफे दम तोड़ रहे हैं, ज़ात तिनके का सहारा तलाश कर रही है और वसवसों के साए ईमान को धुंधला कर रहे हैं। इस हजूम में आमतौर पर चार किस्म के चेहरे हैं। पहली किस्म गैर मुल्की चेहरों की है जो नामा निगारों, अखबार नवीसों और ताजरों का निकाब ओढ़े हुए हैं, मगर उनमें काफ़ी पहले भी यहाँ मौजूद थे और आज भी हैं। इनमें कई ऐसे हैं जो इस दिन के लिए काम करते रहे हैं और आज पाकिस्तान की गर्दन को आहिस्ता आहिस्ता झुकता देखकर इत्मीनान का सांस ले रहे हैं। उनके बज़ाहिर मतीन, संजीदा और लातअल्लुक चेहरे इस वक्त हम बहू बेटियाँ या क्या जाने इसका अंदाज इख्तियार किए हैं, मगर इन बहू बेटियों ने सात पर्दों के अंदर ही अंदर वो गुल खिलाए हैं कि कल का रकीब हिंदुस्तान आज का राजदान बन गया है। ये चेहरे इस चमन की आबियारी करने के रूप में आते थे, मगर नायत महारत से बेखनी कर रहे थे और अब हमारी खजा को बहार बना रहे हैं। ये मामला आगे चलता रहता है। बुनियादी तौर पर मैं एक बात आपसे और पूछूं, वो मैं तो आपके अपने जो
पे बीत रही थी ना, ये तो आप जी मैं वो अर्ज करता हूँ, जो आपके अंदर जो सनसनी थी उसको उसकी निशानदेही चाहता हूँ। नहीं समझ सकेंगे अगर मैं चार छह टुकड़े जाना पड़ूं। सही सही। इस होटल में चेहरों की दूसरी किस्म मगरबी पाकिस्तानियों की है, जिनमें सरकारी मुलाजम, पी ए का स्टाफ और प्राइवेट फर्मों के मुलाजम हैं। जी जी। इनमें पास पहले ही होटल में ठहरे हुए थे और अब रेड क्रॉस की अमान में आ गए हैं। इस हजूम में तीसरी किस्म मशरकी पाकिस्तान के लोगों की है, ज़्यादातर ऐसे लोगों की जिन्होंने तन मन और धन से पाकिस्तान की हमायत की और आखिर वक्त तक हुकूमत का साथ दिया। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के आइडियल पर ना सिर्फ यकीन रखते थे बल्कि मल्लाहों पर एतमाद ना होने के बावजूद डूबती किश्ती बचाने के लिए अपना सब छोड़कर आ गए हैं। इस शहर की लगन के मार्च के बाद ये चीख चीख कर बहुत कुछ कहते रहे मगर इनकी एक ना सुनी गई, इसके बावजूद ये पाकिस्तान की हमायत में लड़ते रहे। और इस चौथी किस्म आम इस्लाम में बिहारी कहलाती है, ये वो लोग हैं जो 1947 में बिहार, आसाम, यूपी और सीपी वगैरह से हिजरत करके मशरकी पाकिस्तान आए और दूसरे दर्जे के शहरी बन गए। ये चेहरे बहुत ही मजलूम हैं, इतने मजलूम के हिंदू पाकिस्तान की मुस्लिम कौम का कोई तबका इतना मजलूम नहीं। इन्होंने पाकिस्तान की तारीख में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, ये जानते हुए भी कि उनके इलाके पाकिस्तान में नहीं होंगे बल्कि हिंदुस्तान में रह जाएंगे। 1947 में अपने अजीज़ों की लाशों पर तैरते हुए खून के समुंदर पार करके यहाँ पहुँचे। मार्च अप्रैल 1971 में उससे भी बुरे दिन देखे जब खुद मुसलमानों की बर्बरियत हिंदुओं के मजालम से कहीं आगे बढ़ गई और अब दिसंबर 1971 के बाद फिर उनके खून से होली खेली जाएगी। अब आपके सवाल की तरफ मैं आता हूँ। जी जी। बुनियादी तौर पर मैं इसलिए कहता हूँ कि तारीख लिखने वाले या वाक़यात लिखने वाले वो एक और, लेकिन जो जिस जो चीज़ एक अदीब उस पूरी सिचुएशन के अंदर रह के वो हम अब नहीं महसूस कर सकते, उस लम्हे में आप मौजूद। लेकिन जब तक आप चार चेहरों का अंदाज़ा ना होता। जी जी। 15 दिसंबर का दिन बड़ा ही अजियतनाक है। घड़ी की सुइयाँ मध्यम हैं, दुश्मन के जहाज तेज हैं, बमों के धमाके पुरशोर हैं, सिक्योरिटी काउंसिल सुस्त है। अमेरिका का 7वां बहरी बेड़ा आने का ऐलान के बावजूद ना तो पहुंच पाता है और ना ये बताता है कि क्यों आ रहा है। शुमाल में चीनी फौजें हरकत कर रही हैं और चीन मदद का ऐलान भी करता है मगर कुछ नहीं होता। मगरबी पाकिस्तान में छम का हमला नाकाम होता दिखाई देता है। राजस्थान में हिंदुस्तानी फौजें आगे बढ़ रही हैं। कराची पर धड़ाधड़ हमले हो रहे हैं। ये सब मिलकर ऐसी भयानक तस्वीर पेश करते हैं जिसे मानने को दिल तैयार ही नहीं होता। बाहर वीरान शहर पर वीरानतर शाम उतरने लगती है। अंदर रेडियो से चिपके हुए शेरों की वीरानियां बढ़ने लगती हैं। सिक्योरिटी काउंसिल में कुछ नहीं हुआ मगर ढाका में तो बहुत कुछ हो गया। इस वक्त हवाई हमले बंद हैं मगर उनकी फलक शिकाफ बाज गज शेरों के पीछे लर्जा हैं। और ताज़ा तरीन खबर जनरल मानक शाह का अल्टीमेटम है कि कल सुबह 9:30 बजे तक की मोहलत है, उस वक्त तक हथियार डाल दिए जाएँ वगरना 9:30 बजे हमारे जहाज़ ढाका की हर उस बिल्डिंग को तबाह कर देंगे जिसमें पाक फौज होगी। आज दिन भर के वाकयात देखने के बाद लोग जानते हैं कि ये खाली धमकी नहीं है। अब जो हथियार डालने का जब पता चलता है आपको। जी मैं वही पढ़ रहा हूँ। उस पर दरवाजे पर दस्तक, मैं अपने कमरे के मैं उठकर दरवाज़ा खोलता हूँ तो मेरा साथी कहते हैं चलिए सब लोगों को चंबेली रूम में इकट्ठा होने को कहा गया है। क्यों? मैं हैरत से पहुंचता हूँ। वो सिर्फ एक लफ्ज़ बोलता है, सरेंडर। मुझे समझ नहीं आता कि क्या करूं। इस दरारी दौर पर घड़ी देखता हूं, 10:20 और 7:16 जुमे रात। चंबेली रूम में 150 के करीब कुर्सियाँ पड़ी हैं जिनमें से 40-50 पर लोग बैठे हैं। सामने छोटे से स्टेज पर एक मेज़ और 3 कुर्सियाँ सजी हैं मगर इजलास का इनेकाद करने वाले भी नहीं आए। इक्का दुक्का लोग अंदर आ रहे हैं और कुर्सियां भरती जाती हैं मगर लोग गुमसुम हैं। शायद कोई एक आध चेहरा अपने साथ वाले से सरगोशी करता हो वरना सब खामोशी है। 11:15 बजे रेड क्रॉस वाला मुशफिक चेहरा आकर स्टेज पर बैठता है। 7 और 2 कारकुन भी हैं। वो रुक रुक कर मोहतात अल्फाज में बात शुरू करता है।
वो बताता है कि यहाँ के फौजी कमांडरों ने हथियार डालने के मुतल्लिक जनरल मानेक शाह का अल्टीमेटम मंजूर कर लिया था, मगर उनसे फ़ोन पर रابطہ कायम ना हो सका। तब उन्होंने रेड क्रॉस से बात की और हमने अमेरिकन सफारत खाने की वसादत से नई दिल्ली को इत्तला दी। वहाँ से इंडियन गवर्नमेंट ने अपने कमांडरों को बताया। उस वक्त जहाज़ हमले के लिए उड़ चुके थे, वो वापस बुलवा रहे लिए गए। अब किस्सा ख़त्म हो चुका है। अब हम बांग्लादेश में बैठे हैं। खुदा मालूम आज़ाद बांग्लादेश या हिंदुस्तान का एक सूबा। कमरे की कुशादगी फैल कर एक वसी खला बन गई है जिसमें हम मुअल्लक हैं। हमारी हिस्सियात मफलूज हैं। पांव तले ज़मीन महसूस नहीं होती, सर पर छत नज़र नहीं आती, दीवारें कहीं गायब हो गई हैं। जिस कुर्सी पर मैं बैठा हूँ उसका लम्स अजीब सा महसूस होता है, जैसे कोई गैर हकीकी शय हो जिसका कोई वजूद नहीं मगर फिर भी जिस्म को छू रही है। सारे खला में अजीब किस्म का ख्वाब सा आलम है जिसमें कई कैफियतें हैं मगर फिर भी नहीं हैं। साए खलत मलत हैं, सुकड़ता फैलता बिखरता हुआ कमरा है। इस बेपाया कोरे की धुंधली खोक से अनहोनी जन्म लेते लेते हो जाती है। दूर बहुत दूर यकीन और बेयकीनी के हयूले आपस में गुत्थम गुत्था है। मीटिंग ख़त्म हो जाती है। यूँ लगता है कि सब कुछ ही ख़त्म हो गया है। ना जहान है ना जान, ना आस रही ना एहसास। पाकिस्तानी झंडे के चांद तारे यहाँ क्या डूबे, कायनात के महो अंजम ही टूट गए। लोग चंबेली रूम से बाहर निकल रहे हैं, मैं भी इस रेले में बह कर बाहर आ गया हूँ। कैमरा हाथ में लटका है मगर उसे इस्तेमाल करने का होश नहीं रहा। जहन में एक धुआं सा घूम रहा है कि सदर याह्या के इंतकाल इक्तदार का वादा आज पूरा हो गया। इस धुआं में से दो बंगाली चेहरे जानते हैं, एक सितंबर वाला और दूसरा नवंबर वाला। इन दोनों ने मुझसे बात की थी कि आप लोग खुद हालात ख़राब कर रहे हैं, हम तो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। फिर कानून की किताबों का बदनाम फिक्रा याद आता है कि इंसान झूठ बोल सकता है मगर हालात कभी झूठ नहीं बोलते। अब वो बदतरीन वक्त आ गया है जिसके खौफ से सब चेहरे लर्जा थे। पाकिस्तान की हुकूमत ढाका में ख़त्म हो चुकी है। अब मुक्ति बहनी और हजूम की हुकूमत है। ये दोनों इन तमाम लोगों के खून के प्यासे हैं जो इस होटल में पनाह गज़ीन हैं। गवर्नर, वज़रा, मगरबी पाकिस्तान के सरकारी मुलाजमीन और गैर सरकारी लोग और वो बंगाली जिन्होंने मगरबी पाकिस्तानियों से ताबन किया था, सब शिकार एक इमारत में जमा हैं और महबूस हैं। होटल गैर जानबदार इलाका है, यहाँ किसी के पास असला नहीं, इसकी हिफाजत के लिए कोई गार्ड मुतय्यन नहीं। अब ये इमारत सलाह आम दे रही है और लोगों की नज़रें इस पर हैं। रेड क्रॉस के अराकीन भी इसी खौफ से लर्जा हैं। उनके तमाम गैर मुल्की रजाकार बाहर गेट पर जाकर खड़े हो गए और बाज अंदर घूमकर इन चेहरों को तसल्ली देने की कोशिश कर रहे हैं जो ज़्यादा घबरा रहे हैं। होटल में मुस्तरब सी खामोशी है, बोझल, बेचैन और तकलीफदेह खामोशी। ऐसी खामोशी जो इक्का दुक्का बातों के बावजूद नहीं टूटती बल्कि और गहरी हो जाती। बातें भी धीमी हैं और मुख्तसर, जिनमें कहने वाला कुछ कह जाता है मगर सुनने वाला नहीं सुनता। वो अपने गहरे ख्यालात में डूबा है और जानता है कि कहने वाले ने भी अपने असल ख्यालात से बचने के लिए ऊपरी बात की थी। जहाँ बातें फरार का ज़रिया बन जाएँ वहाँ खामोशी गंभीर हो जाती है। आपके सवाल का जवाब जी, मेरे सवाल का जवाब हो गया। हमारे पास चूँकि वक्त अब बिल्कुल आखिरी लम्हों में है, मैं अभी वाक़ आपका इसके बाद आप कैदी बना लिए गए उस पर भी जिक्र करना चाहता था, लेकिन मैं वहाँ से ज़ाहिर है वो तकलीफ़ दे है और हम यहाँ उसका अंदाज़ा कर सकते हैं और जो कुछ आपने लिखा वो भी किताबों का हिस्सा हो गया। क्या हमने सारी सूरत हाल से कुछ सीखा, इसलिए कि अभी आप पिछले दिनों दो मीनार के नाम से एक मज़मून लिख रहे थे और कुछ नतायज आप वहाँ बताने की कोशिश कर रहे थे, तो हमने अभी जो इतना बड़ा सानिया हम पे गुजरा, इतना बड़ी अजियत हमने देखी, इतने बड़े जो हमारे अपने थे हमने उन्हें दूर किया, और जिन्होंने दूर किया क्या उनका रवैया बदला है या हमारा अपना रवैया बदला है? देखिए, जिस किस्म की चीज़ मैं पढ़ रहा था उसके बाद ये सवाल तकाजा करता है कि मैं इसका खुला जवाब दूँ। जी जी, मैं
आपकी फिक्रे में थोड़ी तरमीम करूंगा। हम का लफ्ज हमारी इस कौम के ऊपर नहीं लगता। हम एक होमोजीनियस कौम होती है। हमारी कौम की दो सतहें हैं, एक ऊपर भी सतह है जहां रूलर्स हैं और दूसरी नीचे की सतह है जहां रियाया है। करने वाले ऊपर वाले हैं, नीचे वाले जो चाहते हैं वो उछले नहीं करते। इन दोनों के इंटरेस्ट जो हैं वो आपस में क्लैश करते हैं। हम तो किसी ज़माने में लतीफ़ा सुना करते थे, लेकिन हकीकत यह है कि गाड़ी की ऊपर वाली सीटें पेशावर जा रही हैं, नीचे वाली सीटें लाहौर जा रही हैं। तो इसलिए हम का लफ्ज़ जो है वो हमारे ऊपर नहीं लगता। आप ये कहिए कि क्या उन लोगों ने कोई सबक सीखा है जो सब कुछ करते हैं? तो मेरी ये चारों किताबें जो मैंने मशरकी पाकिस्तान में लिखी हैं उसके बारे में मैं एक ही बात कहूँगा कि जिन कुव्वतों ने मशरकी पाकिस्तान तोड़ा था वो किसी न किसी शक्ल में इक्तदार के साथ आज तक वाबस्ता रही हैं। इसीलिए हम कोई सबक नहीं सीखते, हमसे मेरी मुराद यह है वो। और इसीलिए हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट वो 26 बरस तक दफन की गई और उसके बाद भी मैं आपको बड़ी मज़ेदार बात बताऊं कि जब मैंने इसको अपडेट किया और इसके ऊपर जो किताबों में तबसरे हुए उसमें चेहरे वाले पोर्शन के जो सिर्फ 5 दिन का था उसके ऊपर तो लोगों ने तबसरे लिखे, लेकिन इतने लोग खौफ ज़्यादा थे कि जो हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट वाला हिस्सा था उसका कोई हवाला देने को तैयार नहीं था। सही। तो सही। जो हम हैं वो इतने जाबर हैं कि जो उनके नीचे हमारी सतह है वो ना खुल के बात करती है, ना सोचती है, ना हवाले देती है। अब जी आप कुछ सवाल करना चाहेंगे तो जी प्लीज़ अब माइक दीजिए। जी जी आ रही आवाज़? आवाज़ आ रही है जी, आ रही है। अच्छा, सवाल से मेरा ये है आपसे कि आपने जो सारा ये बताया है उसमें समझ ये आई कि मशरकी पाकिस्तान में लोगों ने सवाल करने शुरू कर दिए और वो जो ऊपर वाले हम हैं उनको वो सवाल पसंद नहीं आए और अल्टीमेटली उन्होंने उस हिस्से को काट के अलहदा कर दिया। तो क्या पाकिस्तान में ये जो नीचे वाले हम हैं इनके अंदर वो आपको नज़र नहीं आता कि इन्होंने भी अब सवाल करने शुरू कर दिए हैं और उस सिनेरियो में हमारे साथ क्या होने लगा? ये क्वेश्चन है। देखिए, हमारे यहाँ तारीख पढ़ाई नहीं जाती। हम जो स्कूल में कॉलेज स्कूल में जब पढ़ते थे तो हमें तारीख पढ़ाई जाती थी। और मैं उस ज़माने की बात कर रहा हूँ जी। मैंने 1947 में जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त मैट्रिक का इम्तहान दिया था। हमारे साथ हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे, हमारे उस्ताद हिंदू थे, मुसलमान भी थे। तो उनसे हम एक सवाल तारीख के उन टीचरों से पूछा करते थे कि जी आप लोग कहते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल से यहाँ इस इलाके तक जो आज पाकिस्तान है आने में 100 साल लगे, तो क्या 100 साल हमारे हाकम क्या करते रहे? ये हम सवाल उन लोगों से अपने टीचरों से उस वक्त पूछा करते थे। उस वक्त उनके पास कोई जवाब नहीं था सिवाय इसके कि जी नायल थे, ये थे। लेकिन आज जब मैं देखता हूँ इस उम्र में तो मुझे इस सवाल का जवाब मिल रहा है कि जो उस वक्त हमारे हाकम कर रहे थे वही आज कर रहे हैं। आसिफ, आप आसिफ फरूखी। मुफ्ती साहब, बहुत ही हिला देने वाली और तकलीफ दे गुफ्तगू आपने की है। मैं उस गुफ्तगू पे और कोई सवाल तो नहीं पूछ सकता। मैं अफसाने की तरफ वापस आना चाहता हूँ कि ऐसा लग रहा है कि जो बातें आपने कही हैं या जो जिन वाकयात के बारे में लिखा है उनको कौमी सतह पर ज़्यादा गौर नहीं किया गया, लेकिन क्या इनके बारे में उर्दू में या पाकिस्तानी अदब में कुछ लिखा भी गया या लिखने वालों ने भी खामोशी अख्तियार की? जी, मैंने अभी आपको मिसाल दी थी कि ऊपर वाले हमसे लोग इतने खौफ ज़्यादा हैं कि नीचे वाले हम इनका हवाला ही नहीं देते। मेरी किताबें जो हैं आपको बहुत कम रेफरेंस के तौर पे देख लें, इसलिए कि बात लंबी हो जाएगी कि हमारा जो इलीट तबका, इलीट से मेरी मुराद पढ़ा लिखा तबका है,
वो भी महज अपना कैरियर बनाने में लगा रहता है और वो नहीं चाहता कि किसी वजह से ऊपर वाले हम जो हैं वो उससे नाराज हो जाएं, इसलिए वो इन चीज़ों का हवाला ही नहीं देता, उनकी तरफ से आंखें बंद कर लेता है। कबूतर बिल्ली को देख के जो आंखें बंद करता है, हमारे पढ़े लिखा तबका यही कुछ करता है। जी कोई जी आप कहिए, वो उधर दीजिए माइक जी पीछे। बस ये हमारे पास एक आध सवाल की और गुंजाइश होगी, आप जिसने कहना तैयारी कर ले अपने सवाल की। जी प्लीज। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम तला खालिद है। पाकिस्तान की फौज ने जितनी साजिश खिलाफ की है हुकूमत के, वो सारी सारी कामयाब हुई हैं, सारे माशाल्लाह जो है वो सक्सेसफुली कू हो गए थे, मगर फौज के अंदर जितनी बगावतें फौज की हायर क्यादत के खिलाफ हुई हैं वो सारी की सारी फेल हुई हैं, तो अगर इस पर आप कोई रोशनी डाल सकें। देखिए मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूँ कि मैंने लफ्ज़ फौज का बहुत कम इस्तेमाल किया है, मैंने उस महवर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है जो हमारे यहाँ डेवलप हुआ था, उसमें वडेरे और फौजी डिक्टेटर थे, ये उस महवर की कारस्तानियाँ हमारे फौज की कारस्तानियाँ नहीं हैं। आपको अंदाज़ा नहीं है कि जो हिंदुस्तानी जर्नैलों ने किताबें लिखी हैं 1971 के मतलब, उसमें उन्होंने हमारे फौजियों की कितनी तारीफ की है कि ये कितने अंदाज किस बहादुरी से लड़े थे जब इनके पास कोई चीज़ नहीं थी। देखिए किस्सा ये है कि 1971 में तो सारा मामला ख़त्म हो गया था, सवाल ये पैदा होता है कि ये हुआ क्यों 1971? 1971 इसलिए हुआ कि वो महवर जो था वो उससे पहले दो मिलिट्री डिक्टेटर जो थे उन्होंने अपनी लेजिटिमेसी की वजह से उस महवर को परवान चढ़ाया, और वो महवर नहीं चलाता चाहता था कि मशरकी पाकिस्तान हमारे साथ रहे। तो इसलिए इसमें फ़ौज को आप ना कहें, उस महवर की बात करें जिसमें हमारे वडेरे, मैंने अभी अर्ज़ किया था थोड़ी देर पहले आपसे कि वो कुवतें जिन्होंने पाकिस्तान तोड़ा आज भी किसी ना किसी तरीके से हमारे यहाँ इकतदार से वाबस्ता हैं, उसमें हमारे यही वडेरे हैं। आप आजकल जो हो रहा है ये पनामा लीक्स वगैरह का मामला, ये इसी वजह से है कि वही लोग जो हैं वो ऊपर छाए रहते हैं। तो मेरे ख्याल में आपके सवाल का जवाब दे सका हूँ या नहीं जी? जी प्लीज़ जी, कोई और सवाल आप कुछ कहेंगे? तार साहब आपने चूंकि इसको नावल का मौजू बनाया है, इस पूरे साने को राख में, तो आप उस हवाले से जो चूंकि ये जिक्र हो रहा सारा उस फाल का, ये देर से आए ना, आप इस पे जरा इतना हिसाब ख्याल है कि भाई वक्त बहुत कम है यहाँ पे, ये इतना बड़ा मौजू है और ख़ास तौर पे मुफ्ती साहब ने इसका आगाज़ किया, और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में टिल रिसेंटली एक सबसे बड़ा घाव था, और उसके बाद साल पहले वो लगा दूसरा, पहला था मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी। मैं आज तक उन लोगों को माफ़ नहीं कर सका जो उसमें इन्वॉल्व थे, और मेरी ख्वाहिश थी कि काश मेरी ज़िंदगी में, और ये मुमकिन नहीं होगा अब मुझे जानता हूँ, उनमें से किसी एक को मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा कर उम्र कैदी दे दी जाए, फांसी ना दीजिए। इट हैज़न्ट हैपन्ड, सो दैट मीन्स कि एवरीबॉडी एल्स वॉज इन्वॉल्व। ये एक जिस तरह अगाथा क्रिस्टी का नावल है मर्डर ऑन ओरिएंट एक्सप्रेस, तो उसके आखिर में जाके खुलता है कि एक शख्स को सब लोगों ने मुश्तरका तौर पर कत्ल किया। तो मैं समझता हूँ कि ईस्ट पाकिस्तान को भी हम सब ने मिल के कत्ल किया, और न सिर्फ राख में मैंने इसका तذکرہ किया है बल्कि उसकी बुनियादी थीम ही मशरक़ी पाकिस्तान से अलहदगी, बल्कि ख़ासो ख़ाशाक ज़माने में, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इतने बड़े जो हिस्टोरिकल हादसे हैं उनका लिटरेचर में कहीं ना कहीं कोई व्यू पॉइंट आना चाहिए। और आखिरी बात मैं ये करना चाहता हूँ कि दूसरा घाव जो था वो आर्मी स्कूल पब्लिक स्कूल में जो पेशावर में 150 बच्चे मारे गए थे, मैं उन लोगों को भी माफ़ नहीं कर सकता। बहरहाल इट इज़ अ प्लेजर, मैं ज़रा देर से इसलिए आया कि अब्दुल्ला हुसैन भी ज़रा मुश्किल से मिलते थे और उनका ये हाल भी मुझे बहुत मुश्किल से मिला। थैंक यू, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। और मेरा ख्याल है कि हमने तारीख का ऐसा वर्क पढ़ा है जिस पर इतने सुरख धब्बे हैं कि उसमें हमें अपना ना चेहरा नज़र आने लगता है आता है, ना वो जो मुजरिम है उनका चेहरा नज़र आ रहा है।
اور یہ اتنی تکلیف دہ بات ہے کہ اس میں ایسے مجرموں کے چہرے جو ہے مسلسل اس میں داخل ہونا شروع ہو گئے ہیں. مسعود مفتی صاحب نے پوری کوشش کی ہے کہ ان کے چہروں سے نقاب نوچا جائے. میرا خیال ہے ان کتابوں کو آپ کو پڑھنا چاہیے اور انہیں سے ہمیں بہت کچھ سیکھنا بھی چاہیے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ.